भीलवाड़ा में पिछले कुछ समय से भीलवाड़ा में कई लोग लंबी खांसी और सर्दी जुकाम से परेशान हैं। इस बीमारी पर दवा का भी असर नहीं हो पा रहा है। ऐसे में चिकित्सकों ने दवा के साथ साथ रोगियों को गर्म पानी का सेवन और मास्क का उपयोग करने की सलाह दी है। साथ ही उन्होंने कहा है कि बीमारी से डरने की जरूरत नहीं है। यह बात आज सिद्धि विनायक चिकित्सालय के डायरेक्टर एवं इंडियन मेडिकल एसोसिएशन भीलवाड़ा के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर दुष्यंत शर्मा ने कही। उन्होंने कहा कि पिछले कुछ समय से लोग सर्दी जुकाम और खांसी से पीड़ित है। खांसी का असर 15 से 20 दिन तक नहीं जा रहा है। इससे लोगों में चिंता बढ़ रही है। उन्होंने कहा कि इस बीमारी से डरने की जरूरत नहीं है। हालांकि एंटीबायोटिक दवा का भी इस पर असर नहीं हो रहा है। उन्होंने सलाह दी कि इस रोग से पीड़ित होने पर डॉक्टर से जांच भी कराए और दवा भी ले, लेकिन लगातार गर्म पानी का सेवन करे और मास्क का उपयोग करे। उन्होंने यह भी कहा कि यह बीमारी वायरस जनित है, लेकिन कोविड जैसी नहीं है। इससे भयभीत होने की जरूरत नहीं है। उपचार के साथ रेस्ट करे जिससे आराम मिलेगा। मैं डॉक्टर दुष्यंत शर्मा। अभी जो मौसमी बीमारी चल रही है ये मोस्टली वायरल जनित है। इसमें लापरवाही नहीं करें। मेन चीज है एक बार आप चिकित्सक को दिखाएं और उसकी सलाह माने। अभी जो वायरल है वो दवाई वगैरह देने के बाद भी 7 से 15 दिन तक खांसी नहीं जा रही है लोगों की। ये एक तरह से वायरस जनित रोग है जिसमें एंटीबायोटिक काम नहीं करती है। हमें गर्म पानी पीना चाहिए, रेस्ट करना चाहिए, तली हुई चीजें वगैरह इन सब का अवॉइड करना चाहिए। हाँ, टेस्ट कराएं। अभी इंडिया में H1 इन्फ्लुएंजा वायरस वापस आने लगा है, परंतु इससे घबराने की जरूरत नहीं है। यह कोविड जैसा नहीं है, परंतु मेन जो चीज है इसमें आप गर्म पानी पीवें और जो डॉक्टर द्वारा जो प्रिस्क्राइब दवाई है वो बराबर लेवें और रेस्ट करें। और जो अपने पारंपरिक तरीके हैं, हल्दी के साथ दूध पीना, तुलसी पत्र लेना, ये भी आप लें। ये अगर विकराल रूप धारण कर लेता है तो फिर वायरल निमोनिया हो जाता है, जिसमें फिर ऑक्सीजन कंसंट्रेशन की कमी हो जाती है। अतः इसको हल्के में भी नहीं लेवें और डरें भी नहीं। और एक जने से पूरे परिवार में ये खांसी चालू हो जाती है तो ये 4 से 5 दिन तो मिनिमम लेता ही है कि वायरस को ठीक होने में। अतः जहां तक हो मास्क का प्रयोग करें। जिसको अपने फैमिली में खांसी हो वो मास्क का प्रयोग करें और जिससे कि दूसरे फैमिली के मेंबर्स में संक्रमण नहीं हो।